ये नहीं होना चाहिए था, एक्सीडेंट हो गया गाइस यहाँ पे। व्हाट हैपेंड, क्या हो रहा है यहाँ पे? गाड़ी को, ओ मैन मैन कम, वो बंदा उस मार के वो भाग रहा है, सीरियसली मैन, व्हाट मानू मारी है इसे, दूटा मानू मारी है इसे। सो हेलो देयर गाइस, वेलकम बैक टू एन इन फ्रेश वीडियो। आई एम मानशु एंड यू आर वॉचिंग ट्रेवल थ्रॉटल। Finally guys, on our channel today we have a fully modified motorcycle, that's none other than the R15 version 3. कहीं से भी version 3 लग नहीं रही है, to be honest. Let's start. काफी ज्यादा modifications है इस bike में, like 16 to 17 modifications अभी चलाते हुए मैं इसको ride करते हुए आपको गिनवाऊंगा. But first let's talk about the modifications जो मेरी आंखों के सामने मुझे दिख रही है. Here coming, this is the tail tidy, the CNC tail tidy actually. It looks really good. अगर आपके पास V1, R15 version 1, कोई सा भी R15 का version हो, version 3 हो, version 4 हो, definitely you should go for the tail tidy. And the tire is upsized, you can see with the tail tidy, is matching really good. 150 section rear tire, KTM style indicators. And coming on the right side, this is a full system Acrapovic exhaust, and really this sounds very good. Bahut zyada bass hai isme, and this is a first copy exhaust. Obviously you don't get original exhaust. Aata tha pehle Daytona ka for the R15 version 3 for the BS4 model I guess, but discontinue kar diya, it's only for the race. Now here you can see these are the good looking with the Yamaha logo frame sliders, and that's owner's name, Pratyush Shah, his name is written over here. These are again the lever protectors for the brake and for the clutch. This looks really good, and yeah, the levers are also changed, adjustable brake and adjustable clutch levers. And now here, and now here is the flush mount indicator. It looks really good, the flush mount indicator on the body, and paint scheme to aap log dekh hi sakte hai. And again these thodi si gandi hai, this is the integrated tail lamp. Isme indicator aur tail lamp dono integrated hai, kafi pyara lagta hai. And coming to the left side, here we have the spools. These are for the paddock stand and the racing rear sets on the left and on the right. Custom brake lever which look really good. Racing rear sets dalne ke baad iska position pehle se thoda zyada aggressive ho gaya hai, and now you can get a more aggressive riding style. This thing over here is the front chain sprocket cover. Isme bhi Yamaha ki branding hai, red mein hai, kafi zyada pyara lag raha hai. Again the frame slider, and here you can see these are some carbon fiber wrapping, not original though. And the meter, bhai ne meter bhi pura lal kara ke rakha hai, toh I guess aapko dikhega nahi kuch. And this is a switch for the lighting, bhai ne engine ke andar kahi pe toh light laga hai jo raat ko chamakti hai in red. Here you can see the mudguard flaps, aage mudguard mein flaps lagaya hai jo ki mudguard ko aur bada और मीन लुक देता है. नीचे अंडरबेली भी एक्सटेंडेड है, यू कैन सी द अंडरबेली इज एक्सटेंडेड. फ्रॉम द फ्रंट हियर इज द R6 मास्क, यू कैन सी विद द रेड LEDs, लुक्स रियली गुड. द विंगलेट्स एंड द मेन पार्ट ZX10R मिरर्स, वाओ मैन. एंड द होल पेंट स्कीम, इट्स नॉट अ रैप, इट्स अ पेंट, हाइड्रो डिपिंग जो बोलते हैं हम लोग. आप देख सकते हैं क्वालिटी, when the paint is changing from red to black, the quality is top notch. Done. Auto Wraps Guwahati, do visit them. The name of this bike is Helios. So baki itna hi, maine sab kuch bata diya aap logo ko. Ek bar aap logo ko exhaust note suna dete hain. This is the full system Acrapovic.
नाउ इट्स टाइम टू राइड दिस ब्यूटी. अगर आप एक नॉर्मल R15 को इसके बगल में खड़ा करो एंड यू लुक एट दिस मशीन, ये टोटली डिफरेंट लगती है. सीरियसली गाइस, एक नॉर्मल R15 इस R15 के कंपैरिजन में बच्चा लगेगा, आई एम टेलिंग यू. लेट्स टॉक वाइल्ड राइडिंग एंड या एग्जॉस्ट डला हुआ है इसमें, एक्रोपोविक फुल सिस्टम. थोड़ा सा खींच के देखें, लेट्स गो गाइस. वो नाइस नाइस नाइस. इसमें जितने भी मॉडिफिकेशंस किए गए हैं, जितना भी कुछ किया गया है, ऑल आर कॉस्मेटिक. इसमें कोई भी परफॉर्मेंस अपग्रेड एज सच किया नहीं गया है. परफॉर्मेंस अपग्रेड को अगर आपको काउंट करना है तो यू कैन सी इसमें जो फुल सिस्टम एक्रोपोविक लगा हुआ है, दो इट्स ए कॉपी, बट थोड़ा सा जिसको R15 डेली राइड करने का आदत है, जिसको R15 चलाए जिसने पहले, उनको फील होगा इनिशियल में एक हल्का सा पंच मिलता है, हल्का सा, बहुत मिनिमल है. बट या एक फुल सिस्टम एग्जॉस्ट का थोड़ा सा तो बेनिफिट है ही. इस बाइक को आप जहाँ भी लेके जाओ, यू विल ऑब्वियसली गेट अ हेड टर्न मैन. सीरियसली, इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव, इतनी ज़्यादा प्यारी है ये मोटरसाइकिल. और भाई ने काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के इस बाइक में मॉडिफिकेशंस किए हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम उन्होंने इस बाइक पे खर्च किया है, काफ़ी ज़्यादा पेशेंस लगता है. लेट मी टेल यू वन थिंग गाइस, इफ़ यू ड्रीम ऑफ ओनिंग अ सुपर बाइक एंड पीपल हु बिलोंग टू मिडिल क्लास, हमारे जैसे मिडिल क्लास घर के लोग, हमारे जैसे मिडिल क्लास घर के लड़के, राइडिंग का पैशन रखने वाले लड़के, एक सुपर बाइक को ड्रीम तो कर सकते हैं, बट ओनिंग अ सुपर बाइक इज रियली रियली अ हार्श जॉब. आई एम नॉट डीमोटिवेटिंग एनीबॉडी कि मैं ये नहीं बोल रहा आप सुपर बाइक ओन ही नहीं कर सकते, बट या इट विल टेक सम टाइम. इट्स बेटर आप एक 150 टू 200 सीसी का मोटरसाइकिल लिए, उस पर अपने सारे सेविंग्स लगाए, थोड़े बहुत पैसे सेव करें, लगाए इस पर. ऑब्वियसली थोड़े बहुत नहीं जाएंगे, पैसे लगेंगे, बट एक ऐसी बाइक को बनाना, उसको चलाना, विच इज़ अ लिमिटेड एडिशन, सीरियसली मैन, इट गिव्स यू, अपने खुद बिल्ड की है वैसी चीज़ को चलाना रोड पे, एंड व्हेन यू गेट अ हेड टर्न, सीरियसली दिल पे सेटिस्फेक्शन मिलता है. ये नहीं होना चाहिए था, एक्सीडेंट हो गया गाइस यहाँ पे. ओ शिट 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 शिट, बहुत ही बुरी तरीके से लगा है, कोई दिख तो नहीं रहा है, शायद हॉस्पिटल लेके गए उन लोगों को, आई डोंट नो, बट लगी तो बहुत बुरी तरीके से होगी. पैशन प्लस थी शायद, या फिर व्हाट हैपेंड, क्या हो रहा है यहाँ पे, गाड़ी को. ओ मैन मैन कम ऑन, व्हाट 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 व्हाट, वो बंदा उस मार के वो भाग रहा है, सीरियसली मैन, व्हाट, वो बंदा वहां पे आदमी को ठोक के भाग रहा है मैन. Come on man, don't do these kind of things, yeah. This is not good, let's catch this boy, yeah. V 1943 AS12V 1943 एक्सीडेंट करके देखो यार, हाउ दिस पीपल आर मैन, कम ऑन थोड़ी तो ह्यूमैनिटी दिखा दो यार, दिस इज नॉट गुड मैन, हाउ. देख यार, देख देख, एक्सीडेंट करके भाग रहा है एंड इज नॉट स्टॉपिंग मैन. AS12Y, द नंबर इज AS12Y 1943. लुक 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 मैन, लुक.
लोग को वो पीछे ठोक के आया है, इंजर करके आया है, एंड इज रनिंग लाइक अपलोड दिस यार, आई अपलोड दिस, इन लोगों को सजा मिलनी चाहिए मैन। At this moment that he knew he fucked up. গাড়ি রখাও AS12Y1943 গাড়ি রখো পেট্রোল পাম্পের শর্ট ফুটে আছে ইয়াত চলো হিয়ার হিস মরিলে থাকে বলা বলা উই হ্যাভ ডান আওয়ার জব গাইস দ্য কার ইজ ইন দ্য স্টেশন গাড়ি আগে থানে পে चलो लेट्स गो सो गाइस मेरा मन तो था कि आई शूट अबाउट दिस बाइक द R15 version 3 द फुल्ली मॉडिफाइड R15 version 3 द हीलियोस बट सॉरी गाइस अभी मैं उस मूड में नहीं, अभी वो नहीं है मेरे अंदर उतनी एनर्जी ये सब देखने के बाद। लोग ऐसे कैसे हो सकते हैं यार, ना चाहते हुए भी इस वीडियो को एंड करना पड़ेगा गाइस। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो, आई होप यू गाइस लाइक्ड इट, स्टे ट्यून्ड एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन। टिल देन स्टे हेल्दी, राइड सेफ।